आपके पीछे भी है लॉल। मेरे पीछे राइट में। हाँ राइट राइट में में। थोड़ा सा। हाँ कोई है इधर वहां के पे? साइड है। हाँ नहीं अभी। नहीं, नेट डाला उसने, नेट डाला, वो जो अच्छा नेट फायर हुआ डाला। नेट आया। हाँ। हाँ नेट की आवाज थी वो। रन भाई उसकी गन अभी भी ग्लिच हो रही है थोड़ी सी। क्या गंदा जोन है। एक तो जोन गंदा, जगह गंदा, तीनों घर में बंदे मालूम वही सा। तो गड़बड़ है। स्मोक करूँ क्या यहाँ पे नीचे? इधर ही नीचे नहीं करो, नीचे करके इधर में। आ, आगे तो बढ़ना पड़ेगा। ये जीप के इधर है ना, जीप के बीच में करो राम भाई। मैं बोल रहा वो बंदा मस्त जगह पे है। मैं जोन में हूँ कि नहीं है यहाँ पे? हूँ। नहीं नहीं है, नहीं है, नहीं है हो ऊपर गया। यहाँ पे से। हूँ, हाँ यहाँ पे हो हूँ, यहाँ पे अब हो हूँ। गए, अब हो गए, अब यप। हो गए। हाँ, वो देखो सब ग्लिच, वो देखो दो लोग हैं हाँ रन भाई, दो लोग हैं। पीछे से कोई आ रहा है। दो लोग हैं। फायर मतलब मैं तो मस्त आराम से बैठ रहा हूँ अभी तो। बैठ जाओ ना, बैठ जाओ ना। आप बैठे हो खड़े हो? हाँ नहीं नहीं बस खड़ा था। अब बैठ आपका जाओ। गन बाहर जा रहा है शायद। नहीं नहीं जा रहा है, नहीं जा रहा है। नेड़ा है, इनके पास ही नेड़ा कर रहा हूँ। मेरे पास ही नेट करे कोई। आपके पास नहीं कर रहा है। स्मोक कर रहा है। वो अपना जगह बना। कोई नहीं, आपको तो खिड़की से ही भागना है। देखते क्या होता है। Guys, जल्दी से देखते हैं भाई, जबरदस्त मैच हुई है। उसके बाद क्या हिलना भी मत हो तुम भाई। जरा भी ये नहीं मानो हिलूंगा मैं दो तो। फाइट होगा। 6 लोग नहीं, बाकी है, 6 के 6 अभी भी जिंदा है। मेरे पास नेट होता तो कर देता मैं। हीलिंग है आपके पास कुछ भी? मेरे पास सिर्फ बैंडेज है। अरे हीलिंग गेम होने वाली है नहीं, देखो। वही तो। और कर भी सकते थे आप। मैं कर नहीं, सकता नहीं, था ये पर लोग बैंडेज कूदेंगे। इसे ना इसलिए। नहीं और नहीं, बहुत मैं डैमेज बता रहा करेगा हूँ, ये। कूदेंगे। ये लोग कूदेंगे, ये लोग कूदेंगे जोन में ना, कूदना कूदेंगे पड़ेगा सब। उसको। नहीं कूदेंगे भाई, जोन यहीं से स्टार्ट देखो होने मेरे वाला भाई है अपने हो। पास से। ये वहाँ पे 2 बंदे हैं। हाँ आपको दो तो बोले ना। आपको नहीं पता था। नहीं मुझे लगा एक ही था वो गिली सूट नहीं वाला। दो है कब दो से। इधर है, दो उधर है, और बाकी दो दो यहाँ। अपने पांच, तीन तीन इधर होंगे तीन ना। हाँ तीन इधर है। देखते हैं क्या करते हैं। इसकी गन कितनी ग्लिच हो रही है बताए तुमने? हाँ हुई हुई अरे पड़ी बाबा। दिया उसने किसी मरो मरो आपस में। ये क्या कर रही है, रिवाइव देने के लिए गया? ये रश किया उसने। अरे यार। अरे बस बस अरे वो बस के ऊपर चढ़ गया। क्या मारो कर रहा है तुम, वो? मारो मारो बस के ऊपर मार दो। नहीं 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 आप मत करो कुछ, आप मत करो। मैं अभी हिलने वाला ही नहीं। वो नीचे दिख रहा है, नीचे की तरफ हाँ रेंगते हुए जा टायर के रहा है। पास, टायर के पास। वो रहा देखो। आने दो आने दो। वो भी आ रहा है। इसको भी पड़ेगी। इनको जाने दो, फाइट लेने करके दो मरने सबको। दो फिर मैं जाऊंगा। अभी भी है पीछे, पता है तुमको? हाँ कोई नहीं मिला अभी तक। पता नहीं क्या कर रहे ये लोग। यहीं पे है आपके बाजू में। ये देखो सामने लेटा कहीं हुआ है पे तुम भाग रहा है। कहाँ पे? क्या लेटा हुआ है आपके पास? देखो एक क्या बोलते हैं, कहाँ? शेक के पास, शेक के पास। मुझे तो नहीं नहीं दिख वो रहा। कैडेट से। क्या मेरे भाई नहीं, कैसे कैडेट रो से। बनोगे? अरे एक भी बंदा अभी तक नहीं मरा 6 में से। अरे ये सब दोनों के, ये एक बाहर है और एक अंदर है, पता है। कर क्या रहे ये लोग? दोनों जब बाहर है तो मारा क्यों नहीं आपने? दोनों बाहर थे ना। हाँ नहीं नहीं इन लोगों को फाइट करने दो क्योंकि मुझे वो फिर अंदर 1 घर में वर्सेस है 3 करना पक्का। पड़ेगा इसलिए। तो वो 1 अंदर अरे घर में वर्सेस। है। ये लोग है ना, एक ही घर में है, एक ऊपर है एक हाँ हाँ नीचे। वही हो रहा है। पता नहीं क्या कर रहे ये लोग। अबे जोन चालू होने वाला है यार, क्या करेगा? हीलिंग भी नहीं। अरे ओके मारा, क्या मारा। लड़ने दो। ओके, एक एक को गया उड़ा पूरा। दिया। हाँ अभी आपको थर्ड पार्टी करना है जोन भाई। नहीं, और एक गया, और एक गया, दो चले बस गए। जाओ। नाइस जीजी। एक ही बचा है ऊपर हिल कर रहा है। Run. पूरा गुड गेम। ये